हेलो फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं चीनू को यहाँ पे बहुत ठंड लग रही है। तो वो चाहता है कि हर समय वो ब्लैंकेट के अंदर घुसा रहे। अब देखो, इस समय मैंने उसका ब्लैंकेट हटा दिया है, पर वो कह रहा है नहीं, मुझे ब्लैंकेट के अंदर घुसना है। तो देखो कैसे वो ब्लैंकेट ढूंढ रहा है। अब वो क्या करेगा कि जब मैं उसे ब्लैंकेट नहीं दूंगी ना, तो देखो उसने यू टर्न लिया और घुस गया ब्लैंकेट के अंदर। बिल्कुल। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय।